इस रोड में कहाँ से बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ ये है बिसाड़ वाली रोड। दोस्तों हमें बहुत धर्म बोल रहे हैं भाई साहब, तो बहुत धर्म को रोड जाती है, हम दिखाते हैं आपको। ये गजब अल्टीमेट भी है दोस्तों। और शाम का 3 बजने वाले हैं दोस्तों, और यहाँ धूप चली गई है निर्मल नीर। तो दोस्तों दिखाते हैं यहाँ का आपको मंदिर है, ये बिसाड़ गाँव है और यहाँ एक मंदिर है, हम दिखाते हैं आपको। हम दिखाते हैं आपको बिसाड़ गांव का मंदिर, और यहाँ पे टैक्सियाँ लगी हुई है, इस मंदिर के दर्शन कर सकते हैं। और एक स्कूल भी है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। ये सामने एक स्कूल भी है दोस्तों, आप देख सकते हैं। ये प्राइमरी स्कूल है बिसाड़ का, राजकीय प्राथमिक स्कूल है दोस्तों। यहाँ अभी छुट्टी हो चुकी है इस स्कूल की। और ये मंदिर देख सकते हैं दोस्तों, मंदिर के दर्शन कर लीजिए। जय श्री शंकर रास्ता है दोस्तों यहाँ का। और आइए, और ये इस तरीके का यहाँ पे नाला बहता है, ये नदी टाइप की है, आगे जाके मिलती होगी। हमारे यहाँ का गेट ऑफ ऑफिस इस तरीके से बना हुआ है दोस्तों। बिसाड़ का मंदिर देख सकते हैं आप। तो महाराज जी क्या कहना चाहेंगे इस मंदिर के बारे में? मंदिर है ये भैरवनाथ जी का। भैरवनाथ जी का? हाँ, वटू भैरव का मंदिर है ये। अच्छा। हाँ। कितने टाइम से यहाँ इधर? मेरे को यहाँ से 3 महीने हो गए। 3 महीना? हाँ। तो सबसे पुराने कौन है यहाँ सबसे पुराने तो ये है, भगत है, ये भगत है, ये पंडित जी है। अच्छा, ये तो काफी टाइम से होंगे इधर। अच्छा, क्या कहना चाहेंगे यहाँ के बारे में? मैं तो आज ही आया हूँ यहाँ पे। आज ही आए? हाँ। वो ये कह रहे पुराने या आप कह रहे हो? मैं हरियाणा में रहता हूँ। अच्छा, मेरा तो जन्म स्थान ये तो बिसाड़ के हो गए आप। मैं नहीं रहता हूँ यहाँ। जोशी जी, हाँ, ये बताइए तो क्या कहना चाहेंगे यहाँ के बारे में? ये हमारे इष्ट हैं भैरवनाथ। अच्छा। बटुक भैरवनाथ है। जी, जी, और जी। बिल्लेश्वर महादेव है। जी जी जी। और ये आदि शंकराचार्य जी ने इनकी स्थापना करी है। अच्छा, जो ये नदी बह रही है क्या है? ये बिल्लुवती नदी है। अच्छा, इसका कहाँ नाम जाके मिलती है? ये नीचे घाट रामेश्वर मंदिर में अच्छा। मिलती है। अच्छा, मैं पहले बार आया ना इधर, तब बोला। ये रामेश्वर मंदिर में मिलती है। अच्छा अच्छा। आप लोहाघाट के हो वैसे? मैं यहीं बिसाड़ का जन्म स्थान मेरा यही है। लेकिन आपकी भाषा तो लोहाघाट की लग रही है। लोहाघाट और यहाँ मिक्स ही हुई। लेकिन और ये धर्मशाला है? अच्छा। ये स्कूल है। अच्छा, वो स्कूल है। अच्छा, तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं धर्मशाला है, और हम दिखाते हैं तो ये देख सकते हैं आप, ये धर्मशाला अभी बंद पड़ी है। तो यहाँ पूजा वूजा भी होती है इधर? पूजा होती है। अच्छा, बकरे बकरे काटते होंगे? बकरी नहीं करती है। अच्छा, वहाँ करती है किनारे वहाँ। अच्छा, बकरी नहीं काटने आती। अच्छा, ठीक है गुरु। उसमें लकड़ियाँ भी लगती हैं यहाँ जाड़े में जलाने के लिए। ये देख सकते हैं मंदिर, और यहाँ बैठने के लिए भी है, रेलिंग लगी हुई है, यहाँ बैठ सकता है आदमी। और एक धारा भी है जहाँ पे। अच्छा, ये भी तो धारा ही है पानी का। और पानी ये वाला कहाँ से आता है? ये वाला? अच्छा,
तो दोस्तों मंदिर देख सकते हैं आप, बहुत पवित्र स्थल है। और ये देख सकते हैं यहाँ पे दर्शन कर लीजिए। और ये नदी होती है उधर से आती है। और ये महाराज जी यहाँ पे काम करते हैं, देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके का हवन कुंड है यहाँ पर, और यहाँ पर मंदिर है भैरवनाथ जी का। और यहाँ से अलग नदी रहती है, और यहाँ से अलग। ये आपको दिखाता है। और यहाँ जिसकी मन्नत पूरी होती है दोस्तों, यहाँ चुंगी चढ़ाता है वो। और ऐसा है यहाँ का लोकेशन। ये सामने आपको दुकानें दिखाई दे रही होंगी, और यहाँ ऐसा भी है दोस्तों, यहाँ दुकानें हैं, देख सकते हैं सामने हम कभी दुकानें हैं। जब कभी मंदिर में आता तो पूजा पाठ का सामान उस रोड में आना था। हम बहराइच जिला के हैं। गोंडा बस्ती बहराइच देवरिया छपरा सिवांग बेतिया, नहीं, बहराइच जिला लखनऊ से आगे लखनऊ सीतापुर लखनऊ लक्ष्मीपुर से आगे। मऊ। मऊ तो दूर बहुत बिहार हुआ। मैं गया हूँ उधर, बहराइच गोंडा स्कूटी लेके गया हूँ। हाँ गए हो गए। अरे बहुत दादागिरी होता तो। जी है दादागिरी हाँ। है साथ में। इधर क्या लेबर ही करते हो? जी सर। अच्छा, कहाँ काम कहाँ चल यहाँ आ रहे दादा। कब से कर रहे हो इधर? कितना टाइम हो गया इधर पड़े? अरे आए तो यहाँ तो अभी तो 1 घंटा हुआ, नहीं बाजार में रहे। अच्छा, कल पाऊंगा। हाँ ठीक है, पहले आप मुझे ऐसा कुछ नहीं है। नाराज मत हो, ठीक है। डिग्री वाले हाँ डिग्री वाले तो बहुत दूर। चलो